सो हे गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। स्वागत है आप सभी का वन ऑलराउंडर एक्सपेरिमेंट चैनल पे। और गाइस देख सकते हो आज की इस वीडियो में हम लोग के पास भाई बहुत सारा पटाखा है। गाइस हम लोग के पास बहुत वैरायटी टाइप का पटाखा है। और गाइस आज की वीडियो में हम लोग इन सारे पटाखे की टेस्टिंग करने वाले हैं। भाई टेस्टिंग करने से पहले मैं आप लोग को सारे पटाखे के बारे में बता देता हूँ, उसके बाद चलेंगे फील्ड में। और भाई आप लोग एक एक करके सारे पटाखे के बारे में फोड़ के बताने वाले हैं कि भाई कौन सा पटाखा बेस्ट है। भाई बेस्ट पटाखा भी ऐड है हम लोगों के लिए। तो आप लोग पहले बताना शुरू करते हैं, उसके बाद चलेंगे फील्ड में और उसके बाद सारे पटाखे को आप लोग को टेस्ट करके दिखाने वाले हैं। तो भाई सबसे पहले हम लोग के पास ये रहा, देखो भाई लूनिक रॉकेट। भाई ये लूनिक रॉकेट है। उसके पास ये रहा टू साउंड। भाई दोनों दिखता सेम है, लेकिन भाई दोनों का काम अलग अलग है, क्योंकि भाई टू साउंड वाला 2 बार फूटने वाला है और ये लूनिक रॉकेट भाई एक ही बार फूटेगा। तो भाई अभी चलेंगे फील्ड में और सारे की आप लोग टेस्टिंग करके बताएंगे भाई कौन सा पटाखा बेस्ट होने वाला है। उसके बाद भाई ये देखो हम लोग के पास रहा छोटा वाला बुलेट बम। भाई छोटा बुलेट है, एक बड़ा बुलेट आता है भाई, वो काफी ज्यादा बड़ा रहता है और काफी ज्यादा साउंड भी करता है। ये कॉक ब्रांड का है, तो इसकी भी जगह टेस्टिंग करने वाले हैं। फटाफट से इसे भी रख देते हैं यहाँ पे। उसके बाद से भाई ये देखो हम लोग के पास रहा गंगा जमुना। भाई ये गंगा जमुना है सनशाई कंपनी का। ये देखो भाई कंपनी यहाँ पे लिखा हुआ है। और भाई ये काफी बेस्ट पटाखा है, क्योंकि भाई आप लोग जब जाना भाई इसे जरूर से फोड़ना, क्योंकि भाई बहुत मस्त पटाखा है। उसके बाद से भाई ये देखो हम लोग के पास रहा कलर स्पार्कल्स। ये कलर स्पार्कल्स है, देख लो भाई इसमें चमकीला चमकीला लगा हुआ है। ये देखो भाई, देख लो इसमें चमकीला चमकीला लगा हुआ है। और भाई ये काफी मस्त पटाखा भी है बच्चे लोगों के लिए, तो इसे भी रखते हैं। उसके बाद ये रहा हम लोग के पास पेंसिल बम। भाई ये पेंसिल पटाखा सिल्वर टॉर्च इसे बोला जाता है। भाई इसका नाम सिल्वर टॉर्च अगर बोलोगे आप लोग तो दुकान वाला आप लोग को फटाफट से दे देगा एक ही बार में। अभी हम लोग बच्चे के लिए बड़े के लिए भाई सारा पटाखा अवेलेबल है। उसके बाद से भाई ये देखो हम लोग के पास रहा कलर सिलेक्शन। भाई ये स्काई शॉट यार 50 रुपए का स्काई शॉट हम लोग के पास। देखो भाई ये बड़े लोग को फोड़ने के लिए है, क्योंकि बहुत ज्यादा मजा आने वाला है भाई इस वीडियो में। उसके बाद ये देखो हम लोग के पास रहा टीम टाम। भाई ये टीम टाम है। और ये रहा हम लोग के पास गंगा जमुना। भाई आप लोग अभी गंगा जमुना दिखाए थे। भाई दोनों देखो कैसा है यार, दोनों सेम ही तरीके का दिख रहा है, देख रहे हो। लेकिन भाई दोनों कैसे फूटेगा इसके बारे में अभी चलेंगे आप लोग को और बताने वाले हैं, तो इसे भी रखते हैं। उसके बाद ये देखो हम लोग के पास रहा अनार। भाई ये फ्लावर पॉट्स छोटा है, देख लो भाई सबसे छोटा फ्लावर पॉट्स स्मॉल है। उसके बाद ये रहा हम लोग के पास फ्लावर पॉट्स कॉक ब्रांड का, देख रहे हो भाई। उसके बाद ये देखो हम लोग के पास रहा फ्लावर पॉट्स स्पेशल। भाई हम लोग को बहुत तरह का अनार है यार। उसके बाद ये देखो हम लोग के पास रहा फ्लावर पॉट्स स्पेशल। भाई ये कॉक ब्रांड का फ्लावर पॉट्स स्पेशल हम लोगों का, तो इसे ही फटाफट से यहाँ पे रखते हैं। उसके बाद ये देखो हम लोग के पास रहा, देख रहे हो भाई कलर कोटी। भाई ये कलर कोटी रेड है। अब भाई इसमें 2 कलर का आगे एक ही अनार में से निकलने वाला है, इसकी भी चलकर टेस्टिंग करने वाले हैं। और भाई ये कैसा है यार, ये देख रहे हो भाई कलर कोटी डिलक्स। भाई ये कलर कोटी रेड था और ये हम लोग के पास कलर कोटी। भाई ये देख रहे हो कलर कोटी यार, ये कलर कोटी और ये कलर कोटी में बहुत अंतर है। भाई ये ब्लैक है ये रेड है, चल के भी देखेंगे भाई कौन सा बेस्ट होने वाला है। उसके पास भाई ये देखो हम लोग के पास रहा, देख रहे हो भाई स्पार्कल्स। भाई काफी मोटा है स्पार्कल्स यार, ये देखो अभी आप लोग को दिखाते हैं निकाल के, देख रहे हो भाई ये काफी मोटा स्पार्कल्स है यार, काफी मोटा स्पार्कल्स है देखो। और भाई काफी चमकीला भी है, देख रहे हो भाई प्लास्टिक के अंदर में आप लोग को पूरा अच्छे तरीके से दिख रहा होगा, तो इसे भी रखते हैं। उसके बाद ये देखो हम लोग के पास रहा स्काई शॉट। देख रहे हो भाई ये अब स्काई शॉट हम लोग का 150 रुपया का स्काई शॉट है यार, 150 रुपया का पड़ा है हम लोगों को। इसकी भी चलो टेस्टिंग करने वाले हैं। उसके बाद ये देखो हम लोग के पास एंजल्स कंपनी का चक्री, देख रहे हो भाई छोटा चक्री एंजल्स कंपनी का। उसके बाद ये रहा हम लोग के पास फायरवर्क्स चक्री। भाई ये चक्री हम लोग कॉक ब्रांड का, देख रहे हो यहाँ कॉक ब्रांड बना हुआ भी है, इसको भी रखते हैं यहाँ पे। उसके बाद ये देखो हम लोग के पास एंजल्स कंपनी का बड़ा चक्री। भाई ये रहा छोटा चक्री, ये रहा बड़ा चक्री, देख रहे हो। तो इन दोनों को भी फटाफट से यहाँ पे रखते हैं। भाई हम लोग के पास टोटल 3 तरह का चक्री भी है। उसके बाद ये देखो हम लोग के पास रहा, देख रहे हो भाई 7 साउंड। भाई ये 7 साउंड है और भाई कॉक ब्रांड का है। भाई 7 साउंड कॉक ब्रांड का ही आता है और दूसरे ब्रांड का पटाखा आता ही नहीं है 7 साउंड, तो इसकी भी रखते हैं यहाँ पे। उसके बाद ये देखो हम लोग के पास रहा रेड 7 साउंड, देख रहे भाई ग्रीन 7 साउंड है, एक रेड 7 साउंड है। भाई दोनों में से किस तरीके का निकलने वाला यार, रेड में से कैसे निकलेगा ग्रीन में से कैसा निकलेगा। आप लोग ऐसा लग रहा होगा ना कि भाई ग्रीन में से ग्रीन निकलेगा और रेड में से रेड निकलेगा, बट भाई ऐसा कुछ भी नहीं है। अभी फोड़ेंगे और तब आप लोग देख लेना भाई कि किस तरीके का निकलने वाला है दोनों में से। उसके बाद ये देखो हम लोग के पास येलो स्काई शॉट, देख रहे हो भाई। उसके बाद ये रहा हम लोग के पास रेड स्काई शॉट, देखो भाई। भाई हम लोग के पास टोटल 3 कलर सिलेक्शन है और तीनों अलग अलग कलर का है। उसके बाद ये रहा हम लोग के पास हाई-फाई पटाखा। भाई हाई-फाई पटाखा है एंजल्स कंपनी का, देखो भाई एंजल्स कंपनी का, ये भी एंजल्स कंपनी का, ये भी एंजल्स कंपनी का। भाई हम लोग के पास टोटल 3 एंजल्स कंपनी का पटाखा है, तो इसके भी फटाफट से यहाँ पे रखते हैं। उसके बाद ये देखो हम लोग के पास रहा सुतली पटाखा, देख रहे हो भाई। और भाई ये यार हम लोग का बेस्ट पटाखा यार, काफी बड़ा भी है सुतली पटाखा, देख रहे हो किंग टोन है। भाई इसका नाम किंग टोन है, इसका नाम नाजी पटाखा है, देख रहे हो भाई। और भाई नाजी पटाखा है सबका फेवरेट पटाखा होता है, बड़े लोगों का बच्चे लोगों का भाई
बहुत पसंद करते हैं इससे सारे लोग। उसके बाद ये रहा हम लोग के पास किंग बॉम्ब, देख रहे हो भाई, ये किंग बॉम्ब है और ये किंग टोन है भाई, दोनों में अंतर देख रहे हो, किंग बॉम्ब और ये रहा किंग टोन। देख रहे हो किंग टोन का कितना ज्यादा बड़ा है और भाई काफी ज्यादा साउंड करने वाला है किंग बॉम्ब। उसके बाद ये देखो हम लोग के पास रहा हाइड्रो पटाखा, भाई ये कॉक ब्रांड का हाइड्रो पटाखा है और काफी मस्त इसका भी साउंड है यार। अभी चलेंगे फील्ड में और सारे की टेस्टिंग करने वाले हैं। उसके बाद ये देखो हम लोग के पास रहा चीता पटाखा, भाई ये चीता पटाखा है, ये देख रहे हो, और भाई ये टॉप टाइगर भी बोला जाता है। उसके बाद ये देखो हम लोग के पास रहा हाइड्रो पटाखा टॉप टाइगर, देख रहे हो भाई, टॉप टाइगर हाइड्रो। उसके बाद से चीता पटाखा हाइड्रो। भाई हम लोग के पास टोटल 1 2 3 4 5 6, भाई टोटल हम लोग के पास 6 तरह का सुतली पटाखा है। उसके बाद से 3 तरह का चक्री है, 2 तरह का 7 साउंड है। उसके बाद से स्काई शॉट, भाई हम लोग के पास 3 टोटल स्काई शॉट है। भाई हम लोग के पास बहुत सारा पटाखा है, टीम टाम, गंगा जमुना, स्पार्कल्स, सुतली, भाई क्या क्या नहीं है यार, हम लोग के पास सारा का सारा पटाखा अवेलेबल है। अभी चलते हैं लेके सारे को फील्ड में और आप लोगों को सारे पटाखे को फोड़ के दिखाने वाले हैं। आप लोगों को जो वीडियो पसंद आएगा, मतलब जो पटाखा पसंद आएगा, फटाफट से आप लोग कमेंट करके बता देना। तो चलिए लेके चलते हैं सारे को फील्ड में। देख लो भाई कितना सारा पटाखा है, भाई ये किटकट पटाखा, भाई ये रहा हम लोग के पास ट्विंकलिंग स्टार, ये रहा भाई मिनी बुलेट, उसके पास ये रहा भाई गंगा जमुना, और गाइस ये रहा टिम टाम। देख रहे हो भाई हम लोग के पास कितना सारा पटाखा है। गाइस हम लोग के पास टोटल 5 पटाखा है। तो चलिए हम लोग पहले इस ट्विंकलिंग स्टार मैग लगाते हैं और भाई एक एक करके सारे मैग लगाने वाले हैं। तो वीडियो में बने रहना, वीडियो में बहुत ज्यादा मजा आने वाला है और फटाफट से हम लोग इसमें आग लगाते हैं। ये देखो भाई ये कुछ इस तरीके का रहता है, देख रहे हो भाई, ये देखो। और भाई ये बच्चों लोग वाला पटाखा है और भाई इससे कोई दिक्कत नहीं होता है। ये देख रहे हो भाई ये बच्चों वाला पटाखा है और भाई ये बहुत आसानी से भाई बच्चे लोग ऐसे ही जला लेते हैं, ऑटोमेटिक भाई इस तरह जलते रहेगा और ये जल के अपने आप खत्म हो जाएगा। ये देखो भाई, भाई बच्चे लोग बस ऐसे ही घुमाते रहेंगे और भाई जब बचने वाला रहेगा लास्ट में तो आप लोग फेंकवा देना, क्योंकि भाई अगर इसे पूरे पकड़े रहोगे तो भाई ये पूरा का पूरा ही जल जाता है। भी आप लोग को दिखाएंगे भाई, देखना जब पूरा खत्म होने वाला रहेगा उसके बाद। ये देखो भाई, देख रहे हो भाई पूरा जल रहा, तो भाई इसे फेंक देना है इसके बाद, नहीं तो ये पूरा का पूरा ऑटोमेटिक हाथ में भी जल जाएगा बच्चे लोग पकड़े रहेंगे तो। और अभी लाते हैं भाई दूसरे पटाखे को हम लोग। और भाई ये देखो हम लोग के पास रहा किटकट पटाखा, ये देखो भाई, देख रहे भाई, भाई किटकट पटाखा है भाई, भाई किटकट टॉफी भी आता है, लेकिन ये रहा हम लोग के पास किटकट पटाखा। और फटाफट से इसमें आग लगाते हैं हम लोग। ये देखो भाई बच्चों वाला पटाखा था गाइस, और ये भाई इसके दोनों तरफ से निकलने लगा था। भाई अच्छा पटाखा नहीं है, खराब पटाखा का यही खासियत है भाई, ये दोनों तरफ से निकलने लगा। भाई ऐसे गिर क्या, इधर से भी निकल रहा था, इधर से भी निकल रहा था। अगर अच्छा पटाखा रहता भाई तो एक ही तरफ से किधर से भी निकलता। और अब हम लोग के पास ये देखो भाई मिनी बुलेट, देख रहे भाई, और भाई मिनी बुलेट काफी ज्यादा साउंड करने वाला है यार। और ये कॉक ब्रांड का ये पटाखा है, तो भाई कॉक ब्रांड का पटाखा वैसे भी बेस्ट होता है। फटाफट से इसमें आग लगाते हैं हम लोग। और भाई आप लोगों ने देखा भाई वो वाला पटाखा का काफी ज्यादा साउंड किया हम लोगों का। और उसके बाद ये देखो भाई अब हम लोग के पास है गंगा जमुना, भाई गंगा जमुना काफी ज्यादा बड़ा पटाखा है, देख रहे हो भाई, काफी ज्यादा ऊंचा तक भी जाने वाला है। और भाई ये 2 in 1 अनार है समझ लो भाई, इसमें 2 तरह का कुछ यूनिक होने वाला है। फटाफट से मैग लगाते हैं और आप लोग दिखाते हैं। और भाई आप लोगों ने देखा भाई हम लोगों का जो भाई वो हम लोग का अनार बोल सकते हो भाई, वो अनार भी था और भाई वो पटाखा भी था, क्योंकि भाई वो 2 तरीके से फूटा है। भाई पहले तो अनार जैसा निकला बहुत ज्यादा ऊपर, और भाई ऐसा आप लोग करोगे तो भाई आप लोग को पता चला अनार जैसा निकल रहा है, सोचोगे नहीं फूटेगा और भाई वो फूट जाएगा। भाई इसलिए पहले ये वीडियो देख लेना, उसके बाद से भाई सारे पटाखे को फोड़ना, क्योंकि भाई अगर ऐसे फोड़ोगे तो आप लोग को कुछ हो भी सकता है भाई, और इससे रिस्क भी हो सकता है, इसलिए बहुत सावधानी से ये सब काम करें। उसके बाद से भाई ये देखो हम लोग के पास फ्लावर पॉट्स स्मॉल, उसके बाद से भाई ये देखो फ्लावर पॉट्स बिग, उसके बाद ये देख रहे हो मैजिक फाउंटेन माइटी ऑटम। और भाई ये भी अनार देखना यार, आप लोगों को दिखाएंगे भाई कि कितना यूनिक अनार है ये वाला, देख रहे हो मैजिक फाउंटेन माइटी ऑटम। उसके बाद से भाई ये देखो हम लोग के पास रहा फ्लावर पॉट से स्पेशल, और उसके बाद से ये देखो हम लोग के पास रहा स्पेशल अनार। तो चलिए एक एक करके सारे में आग लगाते हैं। और भाई ये देखो हम लोग का फ्लावर पॉट्स कितना छोटा है भाई, देख रहे हो भैया फ्लावर पॉट्स स्मॉल है, और भाई स्मॉल जैसा ये साइज भी है, ये देख रहे हो भाई काफी ज्यादा छोटा साइज है। तो चलिए फटाफट से इसमें आग लगाते हैं। और देख रहे हो भाई काफी ज्यादा ऊंचा तक निकला यार, और ये भाई ये अनार काफी ज्यादा मस्त भी निकला भाई, बहुत ज्यादा ऊंचा तक गया। ये देखो भाई साइड से इसका पूरा का पूरा फट चुका था, ये देखो, इसलिए भाई इसमें से साइड से निकलने लगा था, तो इसे रखते हैं साइड में। और हम लोग के पास ये देखो भाई कॉक ब्रांड का फ्लावर पॉट्स बिग, ये देखो भाई, भाई उससे बड़ा अनार है, और भाई देख लो काफी ज्यादा मस्त दिख रहा है भाई,
क्योंकि भाई कॉक ब्रांड का है और कॉक ब्रांड का ही पटाखा में बेस्ट होता है। तो फटाफट से चलिए इस कॉक ब्रांड वाले में आग लगाते हैं। अब ये देखा भाई आप लोगों ने, भाई ये भी काफी ज्यादा ऊंचा तक गया यार। अभी कौन सा पटाखा आप लोगों को पसंद आएगा गाइस प्लीज कमेंट कर देना, क्योंकि भाई हम लोग के पास बहुत तरह का अनार है और गाइस आप लोगों को सारे अनार दिखाने वाले हैं। उसके बाद से भाई ये देखो हम लोग के पास रहा मैजिक फाउंटेन माइटी ऑटम, और भाई ये भी कॉक ब्रांड का है। देख रहे हो भाई कॉक ब्रांड यहाँ पे लिखा हुआ रहता है। और भाई ये देखो अनार देख रहे हो भाई, भाई इसका स्टैंड भी काफी ज्यादा मस्त दिया है। तो चलिए इसमें फटाफट से आग लगाते हैं। ये देखा भाई इसका साउंड यार काफी ज्यादा ऊंचा तक गया यार इसका साउंड। और भाई वो अनार देखो भाई, इसका अनार का यहाँ पे कुछ भी चीज नहीं दिख रहा है भाई, पूरा का पूरा खत्म हो चुका है, क्योंकि भाई इसका साउंड यार और काफी ज्यादा ऊंचा तक भी भाई इसका आग तक निकला था। उसके बाद से भाई ये देखो हम लोग के पास रहा फ्लावर पॉट से स्पेशल। देखो भाई ये फ्लावर पॉट से स्पेशल है। और चलिए इसमें आग लगा दिखाते हैं भाई इसे स्पेशल क्यों बोला जाता है। अभी इसमें आग लगाएंगे तब आप लोगों को पता चलेगा कि इसे स्पेशल क्यों बोला जाता है। भाई इसे देखा जब ये जल रहा था यार, तो भाई इसमें से 2 कलर का आग निकल रहा था। आप लोगों को भाई बहुत अच्छे तरीके से दिखा होगा भाई, एक ग्रीन ग्रीन आग निकला इसमें से। उसके बाद से भाई एक येलो आग निकला। भाई इसमें 2 कलर का आग निकला और ये काफी ज्यादा देर तक भी चला। तो भाई इसलिए इसका नाम कलर स्पेशल रखा गया है, क्योंकि भाई ये फ्लावर पॉट से स्पेशल इसी के लिए इसे बोला जाता है। तो इसे भी रखते हैं साइड में। और भाई ये देखो अब हम लोग के पास रहा स्पेशल अनार। ये देख रहे हो भाई स्पेशल अनार। और भाई कौन सा पटाखा आप लोगों को पसंद आई, हम लोग लास्ट पटाखा है। चलिए इसमें आग लगाते हैं फटाफट से, और आप लोग जो पसंद आया होगा आप लोग फटाफट से कमेंट कर देना। और भाई वो अनार देखा भाई काफी ज्यादा ऊंचा तक गया यार। भाई हम लोग का सारा अनार भाई बेस्ट था। और अब देखो भाई हम लोग के पास सिल्वर टॉर्च, देख रहे हो भाई सिल्वर टॉर्च है। ये देखो भाई पेंसिल पटाखा भी इसे बोलते हैं। आप लोगों को अभी बताए थे हम इससे पहले कि भाई इसे पेंसिल पटाखा भी बोला जाता है। और ये देखो भाई जयरानी का रहा हम लोग के पास रेड स्पार्कल्स। और भाई हम लोग के पास और भी स्पार्कल्स है बहुत तरह का। तो भाई सारे स्पार्कल्स को भी आप लोग को दिखाने वाले हैं एक एक करके। तो वीडियो में बने रहना, वीडियो में बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। और फटाफट इस रेड वाले स्पार्कल्स में आग लगाते हैं। उसके बाद से भाई सिल्वर टॉर्च में भी हम लोग आग लगाने वाले हैं। भाई देख लो काफी ज्यादा छोटा स्पार्कल्स है, तो इसमें आग लगा आप लोग दिखाते हैं। देख लो भाई, भाई यार पूरा भाई आंखों में रेड रेड समा जाता है भाई जब ये जलता है तो। और देख लो भाई तुरंत में जल के खत्म भी हो चुका है। ये देखो भाई देख रहे हो तुरंत में भाई जल के ये खत्म हो गया। और अब हम लोग के पास ये देखो सिल्वर टॉर्च, देख रहे हो भाई सिल्वर टॉर्च। फटाफट इस सिल्वर टॉर्च में भी आग लगाते हैं और आप लोग दिखाते हैं कि भाई ये कैसे दिखता है। देख रहे हो भाई, भाई ये बच्चों लोग का सिल्वर टॉर्च। भाई इस टॉर्च इसलिए बोला जाता है क्योंकि बस ऐसे ही ये सीधा सीधा निकलता है और इधर से पकड़ने वाला दिया हुआ होता है। अभी आप लोग दिखाएंगे जब ये खत्म हो जाएगा तब। तो देखना भाई ये देखो ऑक्सीडाइजर, भाई देख रहे हो ऑक्सीडाइजर पूरा नीचे दिख रहा है। अभी जब वीडियो खत्म हो जाएगा, वीडियो खत्म मतलब पूरा बुझ जाएगा। ये देखो भाई, देख रहे हो भाई ये ऑक्सीडाइजर भाई कैसे पूरा फैल गया है। देखो भाई यहाँ पे पूरा ऑक्सीडाइजर फैल चुका है। और ये देखो भाई इधर से कुछ पकड़ने वाला रहता है, भाई इधर से चमकीला नहीं रहता है, इधर से चमकीला रहता है, मतलब उधर से आग लगेगा। तो इसी फटाफट से लाते हैं और दूसरे पटाखे को लाते हैं। और भाई अब देखो हम लोग के पास रहा भाई चक्री, देख रहे हो भाई चक्कर अशोका। उसके बाद से भाई ये देखो ग्राउंड चक्कर। उसके बाद से भाई चक्कर स्पेशल। उसके बाद से देखो भाई सुपर स्पिनर। देख रहे हो भाई हम लोग के पास टोटल 4 तरह का भाई चक्री है। तो चलिए पहले हम लोग इस चक्कर अशोका में आग लगाते हैं। भाई ये सबसे छोटा चक्री है हम लोग के पास, और भाई सबसे बड़ा चक्री भी हम लोग के पास है। तो फटाफट इसमें आग लगा के आप लोग को दिखाते हैं। और भाई ये देखो यार, भाई ये तुरंत में जल के बुझ गया। भाई देख रहे हो आप लोग, भाई तुरंत में जल के बुझ गया। और अभी लाते हैं हम लोग इस सुपर स्पिनर को। ये देखो भाई हम लोग के पास रहा ये सुपर स्पिनर। तो चलिए सुपर स्पिनर में फटाफट से आग लगाते हैं हम लोग।
भाई जब लास्ट में भाई खत्म हुआ भाई, तो देख लो भाई काफी ज्यादा तेज घूम रहा है। ये देखो भाई, भाई खत्म होने समय यार समझ में नहीं आया भाई कि क्यों इतना तेज घुमा लास्ट में। और भाई ये पूरा का पूरा भाई अच्छे तरीके से चला भाई, काफी ज्यादा देर तक भी चला हम लोग का ये चक्री। तो भाई आप लोग जो सजेस्ट करेंगे भाई यही चक्री खरीदना, सुपर स्पिनर भाई कृष्णा कंपनी का है, तो इसे रखते हैं साइड में। और ये देखो भाई हम लोग के पास रहा चक्कर स्पेशल, भाई एंजल्स कंपनी का है। ये देखो यार एंजल्स कंपनी का चक्री है। तो चलिए फटाफट से इस एंजल्स कंपनी के चक्री में आग लगाते हैं। और भाई कौन सा चक्री बेस्ट होने वाला है आप लोग फटाफट कमेंट करके बता देना गाइज, क्योंकि आप लोग वीडियो देख रहे हो तो आप लोग को पता होना चाहिए भाई कौन सा कंपनी का बेस्ट है। और भाई ये चक्री घूमने में भाई काफी ज्यादा प्रॉब्लम कर रहा है, क्योंकि भाई इसका व्हील्स नहीं बनाया हुआ होता है, इसलिए भाई ये चक्री घूमने में इतना ज्यादा प्रॉब्लम करता है। अगर भाई इसका व्हील्स बना हुआ रहेगा, ये देखो भाई, देखो भाई इस व्हील्स में क्या घूमेगा यार, अगर इसका व्हील्स बना हुआ रहेगा ना भाई तो ये भी काफी अच्छे तरीके से घूमेगा। और भाई आप लोग चक्री से भाई सावधान रहना, क्योंकि भाई चक्री भी कभी कभी फूट जाता है भाई, जो खराब चक्री रहता है वो ऐसा होता है। और भाई ये कॉक ब्रांड का चक्री है, तो उम्मीद है कॉक ब्रांड का चक्री भाई सबसे ज्यादा देर तक और सबसे बेस्ट होना चाहिए। तो इसमें आग लगाते हैं और जो बेस्ट होगा आप लोग फटाफट कमेंट करके बता देना। और भाई ये वाला चक्री देखा भाई आप लोगों ने, भाई ये काफी ज्यादा देर तक चला। और भाई ये देखो, देख लो भाई, भाई इसका सिर्फ व्हील्स बचा है यार, और बाकी भाई पूरा का पूरा जल के खत्म हो चुका है। तो भाई इसे भी रखते हैं साइड में और अब लाते हैं दूसरे पटाखे को। और भाई अब हम लोग के पास रहा, ये देखो भाई, देख लो भाई हम लोग के पास भाई पटाखों का पहाड़, भाई सुतली पटाखा है सारा का सारा, देख लो भाई। और भाई आप लोग को सारे पटाखे फोड़ के दिखाने वाले हैं। तो भाई ये देखो हम लोग के पास रहा टॉप टाइगर स्मॉल, उसके बाद से हाइड्रोजन ग्रीन बॉम्ब, उसके बाद से भाई ये रहा किंग बॉम्ब, उसके बाद से भाई ये रानीजी पटाखा, उसके बाद से भाई ये हम लोग के पास टॉप टाइगर। देख लो भाई हम लोग के पास इतना पटाखा है। और गाइस चलिए हम लोग एक एक करके सारे में आग ला के आप लोग को दिखाते हैं कि भाई कौन सा पटाखा सबसे ज्यादा साउंड करने वाला है। तो भाई फटाफट से हम लोग इस देख लो भाई टॉप टाइगर में आग लगाते हैं। और भाई ये पटाखा देखा यार आप लोगों ने, भाई ये देखो यार, देखो क्या हो गया है, देख रहे हो भाई। और भाई ये बेकार पटाखा था यार, इसलिए भाई ऐसा हुआ। और भाई इसी सब के कारण भाई आग लग जाता है, क्योंकि भाई अब इसे देखो भाई कहीं भी जाएगा हल्का जगह पे तो भाई इसे आग लग सकता है। तो भाई इसलिए आप लोग कहीं भी नहीं फोड़ते पटाखा, आप लोग जब भी देखें भाई सेफ प्लेस देख के पटाखे को फोड़े। ये देखो भाई, देख रहे हो इसमें से अभी तक आग निकल रहा है, तो फटाफट से अभी लाते दूसरे पटाखे को। और गाइस जब हम लोग के पास रहा, ये देखो भाई किंग बम, देखो भाई ये अरुण कंपनी का है, देखो भाई यहाँ पे लिखा हुआ अरुण कंपनी, और ये किंग बम में आग लगाते हैं। और भाई देखते हैं किंग बम भाई कैसा साउंड करता है। तो चलिए इसमें फटाफट से हम लोग आग लगा के आप लोगों को दिखाते हैं। भाई इसका साउंड था यार काफी ज्यादा यार हेवी साउंड था यार इसका, कसम से भाई बहुत हेवी साउंड था यार। भाई ये पटाखा आप लोग जरूर खरीदना, क्योंकि भाई ये किंग बम भाई काफी ज्यादा मस्त पटाखा यार। जिसको भी साउंड चाहिए भाई सुतली पटाखा, भाई सस्ता पटाखा में जिसको भी हेवी साउंड चाहिए यार, तो ये आप लोग ले सकते हो, आप लोग के लिए बेस्ट पटाखा होने वाला है। और भाई ये हाइड्रोजन ग्रीन बम है, और इसमें फटाफट से आग लगा के आप लोग को दिखाते हैं। और भाई इसका भी साउंड यार काफी ज्यादा मस्त था। और भाई अब हम लोग के पास रहा, ये देखो भाई नाजी पटाखा, देख लो भाई क्रिएशन नाजी ग्रीन, भाई नाजी पटाखा है। और भाई नाजी पटाखा का साउंड तो यार कैसे भी भाई मस्ती होता है। तो चलिए इसमें आग लगा के दिखाते हैं कि भाई इसका साउंड मस्त है या फिर बेकार है, आप लोग को भी इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए इसमें फटाफट से आग लगाते हैं। और भाई इसका भी साउंड यार काफी ज्यादा हेवी था भाई। और भाई अब हम लोग के पास रहा, ये देखो भाई टॉप टाइगर, और भाई इसका साउंड यार काफी ज्यादा हेवी होने वाला है। भाई ये सब पटाखा यार भाई घर के आसपास में नहीं फोड़ने वाला है, क्योंकि भाई घर के आसपास वाला फोड़ोगे ना तो भाई सच में लोग निकल के आप लोगों को गाली देने लगेंगे कि भाई फटाफट से आग लगा के आप लोग को दिखाते हैं। और भाई वो वाला पटाखा देखा भाई काफी ज्यादा साउंड किया यार,
भाई वो पटाखा यार सच में भाई बहुत दूर घर से जाके फोड़ना, क्योंकि भाई घर से कम हमको लगता है भाई कि आप लोग मिनिमम 100 मीटर भाई प्लीज 100 मीटर दूर जाके फोड़ना, क्योंकि भाई 100 मीटर रहेगा आप लोगों का तो भाई उससे घर के आसपास में कोई असर नहीं पड़ेगा, इसलिए आप लोग ऐसा बोल रहे हैं। और उसके बाद से भाई ये देखो हम लोग के पास लूनिक रॉकेट, उसके बाद से भाई ये देखो हम लोग के पास रहा टू साउंड रॉकेट। और चलिए फटाफट से पहले इस लूनिक रॉकेट में, उसके बाद से भाई इस टू साउंड वाले में आग लगाने वाले हैं। तो चलिए इसमें फटाफट से आग लगाते हैं, उसके बाद से टू साउंड में आग लगाएंगे। देखा भाई काफी ज्यादा मस्त गया यार भाई, काफी ज्यादा ऊपर भी गया। और उसके बाद से भाई ये देखो टू साउंड रॉकेट, भाई टू साउंड है तो भाई उम्मीद है ये 2 बार फूटना चाहिए। और इसमें फटाफट से आग लगाते हैं। और भाई ये देखो अब हम लोग के पास रहा कॉक ब्रांड का स्काई शॉट, देख लो भाई स्काई शॉट है। उसके बाद से भाई ये भी हम लोग के पास रहा स्काई शॉट, देखो भाई कलर सिलेक्शन, भाई हम लोग के पास दोनों स्काई शॉट है। तो चलिए इस कृष्णा कंपनी वाले का आप लोग को पहले दिखाते हैं। भाई कृष्णा कंपनी वाला भाई एक स्काई शॉट भाई हम लोग को 50 रुपये का पड़ा है। और भाई ये रहा हम लोग के पास सस्ता स्काई शॉट, देखो भाई ये रहा हम लोग के पास भाई 10 रुपये का स्काई शॉट, देख लो भाई भाई दोनों में देखो भाई कितना ज्यादा डिफरेंस है। भाई एक बहुत ज्यादा पतला है, एक बहुत ज्यादा मोटा है। तो चलिए फटाफट से दोनों में आग लगाते हैं। तो चलिए भाई इस पहले 10 रुपये वाले स्काई शॉट में आग लगाते हैं, उसके बाद से 50 रुपये वाले स्काई शॉट में आग लगाने वाले हैं। अभी काफी ज्यादा पतला है तो भाई ये प्रॉब्लम करता है खड़े होने में। ये देखो भाई देख लो भाई इसी का समाधान भाई यही है कि भाई नीचे में मिट्टी डाल दो, उसके बाद इसे खड़ा कर दो, क्योंकि भाई ऐसे खड़ा करोगे तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है। ये देख लो भाई बार बार गिर जा रहा है, तो अभी मिट्टी डाल के हम लोग इसमें खड़ा करते हैं। तो चलिए फटाफट से आग लगाते हैं। देखा भाई तुरंत में जाके भाई ऊपर फूट चुका था। और अब हम लोग के पास ये देखो भाई कलर सिलेक्शन, देख रहे भाई कलर सिलेक्शन। और भाई उम्मीद है ये पटाखा भाई काफी ज्यादा मस्त होना चाहिए, क्योंकि भाई ये स्काई शॉट में तो मजा नहीं आया। अब इस 50 रुपये स्काई शॉट में आग लगाते हैं। वाह गाइस काफी ज्यादा मस्त था। और आप लोगों से मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।